चलिए स्टार्ट करते हैं हमारे फर्स्ट पीसी बिल्ड के, जो कि है 45,000 रुपीज का, जिसमें हम लोग ने यूज किया Ryzen 5 5500 6 कोर 12 थ्रेड्स का प्रोसेसर आ जाएगा। आपको B450 एस्ट्रो की तरफ से आने वाला मदरबोर्ड मिल जाएगा। 16GB 3200 मेगाहर्ट्ज स्टीम रैम मिल जाएगी। 500GB की NVMe Gen 4 SSD मिल जाएगी और RTX 3050 6GB का ग्राफिक कार्ड मिल जाएगा। 550 वॉट्स की पावर सप्लाई, 4 फैन ARGB गेमिंग कैबिनेट। ये पूरा पीसी बिल्ड आपको 45,000 रुपीज में मिल जाएगा टेक 365 में। ये ऑफर वैलिड है 7 डेज तक, क्योंकि हर दिन प्राइस बढ़ रहे हैं। और ये पूरे पीसी बिल्ड के साथ हमारे स्टोर की तरफ से आपको एयर कूलर बिल्कुल फ्री मिलने वाला है।